ਹੈਲੋ एवरीवन ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਟੂ ਮਾਈ YouTube ਚੈਨਲ। ਅੱਜ ਦਾ ਸਾਡਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈਗਾ ਨਰਸਿੰਗ ਡਾਇਗਨੋਸਿਸ ਔਨ ਵੂਪਿੰਗ ਕਫ। ਸੋ ਆਪਣਾ ਇਹ ਵਾਲਾ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਹੈਗਾ। ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫੁੱਲ ਕੇਅਰ ਪਲਾਨ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੂਪਿੰਗ ਕਫ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਸੋ ਉਹ ਵਾਲਾ ਸੀਗਾ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਤੱਕ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਹਿਸਟਰੀ ਕਲੈਕਸ਼ਨ, ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ, ਵਾਈਟਲ ਸਾਈਨ, ਲੈਬ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਵਾਈਟਲ ਸਾਈਨ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਐਂਡ ਮੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨਰਸਿੰਗ ਡਾਇਗਨੋਜ਼, ਹੈਲਥ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਬਿਬਲੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਸ ਦਾ ਮੈਂ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ। ਜੇਕਰ ਵੀਡੀਓ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਲਾਈਕ, ਕਮੈਂਟ, ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ। ਜੇਕਰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰੂੰਗੀ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਲੈਟ ਸਟਾਰਟ ਦਾ ਵੀਡੀਓ। ਨਰਸਿੰਗ ਡਾਇਗਨੋਸਿਸ ਔਨ ਵੂਪਿੰਗ ਕਫ। ਸੋ 5 ਡਾਇਗਨੋਜ਼ ਆਪਾਂ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਆ। ਫਸਟ ਹੈਗਾ ਇਨਕਰੀਜ਼ਡ ਬੋਡੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਰਿਲੇਟਡ ਟੂ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਐਜ਼ ਐਵੀਡੈਂਸ ਬਾਈ ਵਾਈਟਲ ਸਾਈਨ monitoring, ineffective airway clearance related to cough as evidenced by physical examination, risk for fluid volume deficit related to vomiting as evidenced by input output chart। सो इत्थे deficit लिखण वाला रह गया सीगा। नेक्स्ट हैगा imbalanced nutrition less than body requirement related to anorexia as evidenced by weight loss। फिफ्थ हैगा deficit knowledge related to disease condition as evidenced by personal talking, ठीक है। सो आओ इन्हां नूं एक्सप्लेन करदे हां। सो ये वाला हैगा अपना फस्ट केयर प्लान, जिस दे विच असैसमेंट की आ सबजैक्टिव डाटा पेशेंट सेज ही फील वार्म स्किन एंड वीकनेस। ऑब्जैक्टिव डाटा पेशेंट हैव पायरैक्सिया। डायगनोज की आ ये वाले डायगनोज नूं आपां दो तरीके नाल लिख सकदे हां, इनक्रीज्ड बॉडी टैंपरेचर रिलेटेड टू और हाइपरथर्मिया रिलेटेड टू। सो मैं इत्थे फुल डायगनोज नहीं लिखिया होया, हाफ लिखिया होया, तुसीं फुल लिखना हैगा आ, ठीक है। नैक्सट डायगनोज की है टू मेनटेन बॉडी टैंपरेचर। नैक्सट प्लैनिंग की है असैस द लैवल ऑफ कॉन्शियसनैस ऑफ द पेशेंट, मोनीटर वाइटल साइन, एडमिनिस्टर IV फ्लूइड्स, मेनटेन इनपुट आउटपुट चार्ट, ठीक है। प्रोवाइड मेडिकेशन एज प्रिस्क्राइब्ड, प्रोवाइड हॉट एंड कोल्ड एप्लीकेशन एज रिक्वायर्ड, प्रोवाइड कंफर्ट डिवाइस टू प्रोवाइड कंफर्टेबल पोजीशन, ठीक है। सो इंप्लीमेंटेशन दे विच उदां ही थर्ड फॉर्म यूज़ करके तुसीं असैस तो असैसड, मोनीटर तो मोनीटर्ड, एडमिनिस्टर तो एडमिनिस्टर्ड कर देना हैगा, ठीक है। अवैल्यूएशन दे विच की आ आफ्टर नर्सिंग इंप्लीमेंटेशन पेशेंट्स बॉडी टैंपरेचर इज़ मेनटेन्ड, ठीक है। सो नैक्सट साडा सैकेंड आ गया इनफैक्टिव एयरवे क्लीयरेंस वाला, ठीक है। सो मैं इत्थे हाफ डायगनोज लिखिया, तुसीं फुल लिखना है। सो सबजैक्टिव डाटा की है पेशेंट सेज ही हैव मैनी डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग। ऑब्जैक्टिव डाटा पेशेंट हैव डिजनिया। डायगनोज इनफैक्टिव एयरवे क्लीयरेंस। गोल की है क्लियर द एयरवे एंड इम्प्रूव द ब्रीथिंग। प्लैनिंग की है असैस रेस्पिरेटरी फंक्शन, प्लेस पेशेंट इन सैमी और हाई फॉलोअर पोजीशन, असिस्ट पेशेंट विद कफिंग एंड डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज। सो मैं इत्थे पेशेंट की PT लिखिया होया, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म यूज़ करिए तुसीं नहीं करनी है, तुसीं कोई भी शॉर्ट फॉर्म यूज़ नहीं करनी हैगी। क्लीयर सक्रीशंस फ्रॉम माउथ एंड ट्रैकिया, मेनटेन फ्लूइड इनटेक at least 250-100 ml per day, ठीक है, unless contraindicated। humidify inspired air and oxygen, provide medication according to physician, provide oxygen if required। नैक्सट की है साडे कोले इंप्लीमेंटेशन दे विच जो आपां प्लैनिंग दे विच लिखिया सेम लाइन आपां इंप्लीमेंटेशन दे विच लिखनी है, बस प्लैनिंग दे विच आपां फस्ट फॉर्म यूज़ करिए, इंप्लीमेंटेशन दे विच थर्ड फॉर्म यूज़ करनी है कि ये काम असीं कर दिता सी, ठीक है। इंप्लीमेंट का मतलब हुंदा लागू कर देना, भी ये काम असीं कर दिता हैगा। अवैल्यूएशन दे विच की हैगा भी साडा की नतीजा निकलिया। आफ्टर नर्सिंग इंप्लीमेंटेशन पेशेंट्स ब्रीथिंग पैटर्न इज़ इंप्रूव एंड एयरवे शुड क्लीयर, ठीक है। सो गाइज नैक्सट साडे कोले साडा थर्ड डायगनोज आ गया रिस्क फॉर फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिट रिलेटेड टू वॉमिटिंग, ठीक है, एज एविडेंस बाय इनपुट आउटपुट चार्ट। सो इस दे विच की हैगा असैसमेंट की हैगी है सबजैक्टिव डाटा की है पेशेंट सेज दैट ही हैव नोजिया एंड फील वेरी वीक। ऑब्जैक्टिव डाटा की है रिस्क ऑफ डिहाइड्रेशन इज अकर, ठीक है। सो डायगनोज लिखना हैगा आ तो गोल साडा की है टू रिड्यूस द रिस्क ऑफ डिहाइड्रेशन। प्लैनिंग की है मोनीटर BP, मोनीटर वाइटल साइन, प्रोवाइड मेडिकेशन अकॉर्डिंग टू डॉक्टर, एडमिनिस्टर IV फ्लूइड, एडमिनिस्टर एंटी-इमेटिक ड्रग्स, चेक द पेशेंट्स हाइड्रेशन स्टेटस, गिव ORS।
ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਨੀਟਰ BP। ਸੋ ਜੋ ਆਪਾਂ ਪਲੈਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰੇ ਸੀਗੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਥਰਡ ਫਾਰਮ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡਡ, ਐਡਮਿਨਿਸਟਰ ਤੋਂ ਐਡਮਿਨਿਸਟਰਡ, ਚੈੱਕ ਤੋਂ ਚੈੱਕਡ, ਠੀਕ ਹੈ, ਗਿਵ ਤੋਂ ਗਿਵਨ। ਨੈਕਸਟ ਕੀ ਆ, ਨਰਸਿੰਗ ਇਵੈਲੂਏਸ਼ਨ। ਆਫਟਰ ਨਰਸਿੰਗ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਰਿਸਕ ਆਫ ਡੀਹਾਈਡਰੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਰਿਡਿਊਸਡ, ਠੀਕ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਫੋਰਥ ਨਰਸਿੰਗ ਡਾਇਗਨੋਜ਼, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਰੇ ਮੈਂ ਹਾਫ ਡਾਇਗਨੋਜ਼ ਲਿਖਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਫੁੱਲ ਲਿਖਣਾ ਆ। ਸਬਜੈਕਟਿਵ ਡਾਟਾ ਕੀ ਆ, ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਸੇਜ਼ ਦੈਟ ਹੀ ਹੈਵ ਨੋ ਇਨਫ ਫੂਡ ਟੂ ਈਟ, ਹੀ ਹੈਵ ਪੂਅਰ ਡਾਇਟਰੀ ਪੈਟਰਨ। ਓਬਜੈਕਟਿਵ ਡਾਟਾ ਕੀ ਆ, ਮਾਲ ਨਿਊਟ੍ਰੀਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ। ਗੋਲ ਕੀ ਆ, ਟੂ ਇੰਪਰੂਵ ਡਾਇਟਰੀ ਪੈਟਰਨ ਐਂਡ ਰਿਮੂਵ ਲੋਸ ਆਫ ਐਪੇਟਾਈਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਅਸੈਸ ਦਾ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਡਾਇਟਰੀ ਪੈਟਰਨ, ਮੋਨੀਟਰ ਇਨਪੁਟ ਆਊਟਪੁੱਟ ਚਾਰਟ, encourage the patient to take nutrient diet, provide for frequent rest periods, ठीक है, provide oral care, refer to dietitian for adjustment in dietary composition, provide medication according to doctor's prescription, ठीक है। नेक्स्ट हैगी इंप्लीमेंटेशन। सो इंप्लीमेंटेशन उदा ही थर्ड फॉर्म यूज़ करके, ठीक है। सो तुसी प्लैनिंग वाले सारे पॉइंट लिख देने, जिदा कि असैस तो असैसड, मोनीटर तो मोनीटर्ड, इनकोरेज तो इनकोरेज्ड, प्रोवाइड तो प्रोवाइडड, रैफर तो रैफर्ड, ठीक है। इवैल्यूएशन दे विच आफ्टर नर्सिंग इंप्लीमेंटेशन पेशेंट्स डाइटरी पैटर्न इज़ इंप्रूवड, ठीक है। सो ये वाले साडे हो गए नर्सिंग केयर प्लान्स। नैक्सट आ गई साडे कोले हैल्थ एजुकेशन। फस्ट हैगा एक्सरसाइज, एडवाइज द पेशेंट टू डू डेली एक्सरसाइज, advise the patient to perform exercise after eating such as normal activities, assist the patient in daily exercise if required, ठीक है। डाइट ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, advise the patient to take semi solid diet, instruct the patient to take balanced diet, advise the patient to take fluid in more amount, consult with dietitian about the diet of the patient, provide diet plan to the patient, ठीक है। नेक्स्ट है medication, advise the patient to take medicine at proper time as prescribed by doctor, advise the patient to do not take overdose of medicine। next है rest and sleep, encourage the patient to take proper rest and sleep, fatigue is reduced by rest and sleep, make a schedule between activities on rest, ठीक है। सो नैक्सट आ गई साढ़े को लास्ट ते बिबलियोग्राफी। सो तुसी बिबलियोग्राफी एक मेन पेज के उपर लिखनी हैगी है, जिस विच मैं लिखा होया मैडिकल सर्जिकल नर्सिंग बुक रिटन बाय जावेद अंसारी। बिबलियोग्राफी किद्दां लिखी दी है, इसके उपर मैं एक स्पैशल वीडियो प्रोवाइड करी हुई है। सो बिबलियोग्राफी तुहानूं लिखनी आ जाएगी, सो चैकआउट कर लियो जी। उस वीडियो का लिंक तुहानूं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के मिल जूगा, चैकआउट कर लियो। जेकर फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। सो मैं तुहाडा डाउट जरूर तुहानूं रिप्लाई करूँगी। जावेद अंसारी एंड कौर दविंदर, पब्लिश बाय PV एडिशन 2021, ठीक है। सो गाइज ये सी साडी अज दी वीडियो। मिलते हैं नैक्सट वीडियो के नवे टॉपिक दे नाल।